سندھ مہی جی اما سوہت ہے جی امتا چھا لکھی چھا لکھا چھا لکھی چھا لکھا سندھ مہی جی اما دنیا جا سندھیو ہک مٹھ تھی سندھ بچائیو سندھ مہی جی اما سوہت ہے جی امتا سندھ جو قومی آواز ریڈیو وائس آف سندھ لندن ریڈیو وائس آف سندھ لندن پانچ نشریات میں سندھ جی سیاست سماج اقتصادیات تاریخ قومی امنگن اخلاقیات متعلق سندھ جی حقیقی ترجمانی کندے پروگرامن کے اثرائتو بنائن لائے سندھ جے گھن گھرن اے دھرتی سا پیار کندڑ ادیبن دانشورن صحافین استادن وکیلن اے ہر طبقے جے مانوارن سجنن کے سندھ میں شعوری انقلاب لائے سہکار جو سڈ دیوں تھا اچو تے گجی صوفین اے سنتن واری سندھ جو اوج ہک مٹھ تھی وری واپس آن والے سفر جا ساتھاری بن جاؤں ایک نئے صبح جی شروعات جو پڑا ڈو گھر گھر گوٹھ گوٹھ اے شہر شہر تائی پہنچایو شال سندھ آباد اے خوشحال تھیے سندھی مانو سکھیو اے ستاو تھیے ریڈیو وائس آف سندھ لندن جے پروگرام ڈاہ پجا دس جو میزبان سارن جو اواں کے بھلی کار چواں تو جی تو اصا ہفتے وار اسٹڈی سرکل جو اہتمام ہر ہفتے کوں پیا اج جے اسٹڈی سرکل جو لبرلزم نیو لبرلزم اینٹی لبرل فورسز تے رکھو ہوا ہے اجو کے اسٹڈی سرکل میں ڈاکٹر دیپک راج سنیتا راٹھوڑ سونی جو تنویر شہر امین جو آصف تھیبو جنید آزاد بین دوستن شرکت کی ہے اچو ت لبرلزم نیو لبرلزم اینٹی لبرل فورسز تے پانچ وچار منڈیوں لبرلزم بنیادی طور کا فلاسفی نہ ہے لبرلزم جو مطلب پانچ جوہر میں پانچ گھر میں آئی آزاد سرمایہ تو دنیا میں جکا نیو لبرل آئیڈیالوجی متعارف تھی وہ سیکنڈ ورلڈ وار کا پو تھی تو ہاں آزاد مارکیٹ آزاد معیشت کے ہتھی کی ڈجے سویت یونین کے توڑن لائے جکے منا پالیسیوں منا رتھیوں ہوئیں انہیں میں ایکڑا ترمیم پسند تولا ہوا خروشیف میخائل گورباچوف پلے خانوف تیلی تیسری برزنیف انہیں منا مارکسزم کے اندر بنیادی تبدیلیوں آدیوں تو مارکسزم نوین پرانی پیداواری قوتن میں ایک ٹکراؤ تھو تو ان میں مارکسزم مات پہ کرے چو تو ان دور کی اقتصادی حالتوں معروضی تضادن کا مارکسزم ٹھہکی نہ پہ بیے ان دنیا مختلف دانشور اسکالر لکھو ہے جی ایلون ٹافلر لکھو ہے تو جدید دنیا کے اندر جی پوریو جو ہے ہتھیو پوریو ان استحصال ختم تھی چکو ہے ان جا مادی مختلف شکل مشین کم تھی کرے پر جدہ اصا پوری دنیا جو مجموعی طور من جائزہ وٹندی دنیا کے اندر اجا بھی چار ارب کا ودیق آبادی غربت کا بھی ہٹا ہی زندگی لکیر انسانی معیاری زندگی میں کا بھی تبدیلی نہ آئی ہے اڑے نمونے کی ریاست پانچ مخصوص انفرادی بیحق میں ایکڑے بالادست طبقے جی طبقاتی استحصالی مفادن پوراؤ کری ہے اڑے نمونے نیو لبرل آئیڈیالوجی بھی ایکڑے مخصوص طبقن کے مفادن جو پوراؤ کری ہے نیو لبرل آئیڈیالوجی شاید دنیا سماجن کے کہڑے نمونے ڈی پولیٹیسائز کرے ان دے پروفیسر سیمیل ہیٹنگٹن کتاب لکھو دا کلیش آف سیولائزیشن ان کا وی بو کتاب آیا دا اینڈ آف ہسٹری ب تاریخ خاتمہ ان میں یہ دنوں تو سوشلزم مات کھائی چکو ہے ہاں سوشلزم کے دنیا کی ضرورت ہی نہ ہے جدید سرمایداری نظام ہی دنیا کے مان کے فیسلٹیٹ کرے سکے تو ان کی ضرورتوں پوری کر سکے تو پر نتیجو چھا نکتو تو اج ڈی تھی غربت ساگی صورت میں ایکڑا مانو ڈیوں ڈی امیر تھندا پیا ونجن بیا ڈیوں ڈی غریب تھندا پیا ونجن ہاں ایکڑا ملٹی ڈائیورٹ اسکل پرسن وہ ایک ہی وقت مختلف کم کندا
माना केतरन माण्हुनि जी उजरत खाई उन्हनि खे बेरोज़गार था कनि ऐं पंहिंजा माशी मफ़ाद जेके आहिनि उनखे वधीक शेल्टर प्रोवाइड कंदे ॾींहों ॾींहुं सगारा थींदा था वञनि। अहिड़े नमूने जान जेक्स रोसू वॾी तनक़ीद कई सिविल सोसाइटी ते ऐं पंहिंजो न्यू लिबरल जेके दानिश्वर आहिनि इंटेलेक्चुअल आहिनि त बाबा दुनिया जे अंदरि जेका ज़ाती मिल्कियत आहे ذاتی ملکیت یا ریاست جو پورو وجود سمورو اسٹرکچر کدیں بھی غیر طبقاتی تھی ہی کون ایک مخصوص طبقے یہ پورا ہی کن ہے نا اڑے نمونے جا نیو لبرل اکانمی ہے ان دنیا کے اندر مذہبی دہشت گردن کی پیداوار کی ہے نیو لبرل اکانمی مارکیٹ کے اندر مذہبی دہشت گردن جو پروڈکٹ تیار تھی ان کے پروجیکٹ ڈنا تھا ون تو ہاں تا ہی کم کرنا ہے وہ چھو تو تاریخی پس منظر ہے जीअं माना पहिरीं ॻाल्हि कई त लिबरलिज़म का फिलासफी न आहे हिकिड़ो नज़रियो आहे माना ईअं सम्झो त एंटी मार्क्सिज़म चई था सघूं असां छो त का बि शइ ख़त्मी न थींदी आहे साइंस में ख़त्मी फ़िक्र राय जी का गुंजाइशी कैपेसिटी ई न आहे। अहिड़े नमूने जेकॾहिं असां लिबरलिज़म ऐं एंटी लिबरलिज़म फोर्सिस एंटी लिबरलिज़म फोर्सिस न बल्कि एंटी लिबरल फोर्सिस सरज़मीन ते कहिड़ियूं मौजूदु आहिनि पूरी दुनिया जो जेकॾहिं असां मुख़्तलिफ़ खेत्रनि जो जाइज़ो वठंदासीं त उते एंटी लिबरल कुवतनि पंहिंजे वतन पंहिंजे माण्हुनि उन अजे लटे ऐं ईंदड़ नसुल फ्यूचर खे ब्राइट करण लाइ जिदोजहद पई कई आहे। असां वटि इहो ग़लति तासुरु पैदा कयो आहे त बाबा एंटी लिबरल जेके फोर्सिस आहिनि उहे रिलीजियस माना एलिमेंट्स आहिनि। रिलीजियस एलिमेंट्स ख़ुदि उन्हनि जी पैदावार उन जेके क्रिएशन फैक्ट्री आहे ई न्यू लिबरल इकोनॉमी उहो केरु आहिनि? सरमाएदार आहिनि न। सरमाएदारनि खे आज़ादु मार्केट घुरिजे थी। किथे बि कंहिं बि जॻह ते वञी करे का इंडस्ट्री खोलनि था त उन बुनियादी जेके प्रायोरिटीज़ जेको यूएन जे अंदरि 114 नुक़्तनि में बि शामिलु आहे यूनिवर्स ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन में त बाबा तव्हां किथे बि इंडस्ट्री खोलियो था खणी किथे जो बि सरमाएदार हुजे त उते जेके मक़ामी माण्हू आहिनि 75% उन्हनि खे रोज़गार ॾिनो वञे साफ़ शफ़ाफ़ पाणी मुहैया कयो वञे बुनियादी इंसानी ज़िंदगी जे अंदरि मयारी तब्दीलियूं आणे फिलाह जा इदारा क़ाइमु करे ॾियनि ट्रेड यूनियन खे मंज़ूरी ॾियनि जीअं उन्हनि जे हक़नि जे लाइ जाखोड़ कनि ऐं उन्हनि खे कानूनी हैसियत हासिलु हुजे पर उन जी मुकमल तौरु अॼु ॾींहं ताईं नफ़ी थींदी पई अचे। साॻी थर्ड वर्ल्ड जे अंदरि जेके बि मल्टीनेशनल कंपनीज़ आहिनि उन में मक़ामी माण्हुनि खे मुकमल तौरु नज़रअंदाज़ कयो थो वञे सिर्फ़ु स्किल ऐं एबिलिटी जी बुनियाद ते माण्हुनि खे खयो थो वञे त बाबा जेकॾहिं मज़दूर पुरियत महिनतकश तबिको आहे तइलीम खां ई महरूम आहे तव्हां स्किल एबिलिटी रखंदो त उहो कहिड़ी जॻह ते पंहिंजी जॻह वाला वेंदो कीअं कैपेसिटी पैदा कंदो पंहिंजे ख़ानदान जी परवरिश कीअं कंदो साॻी हितां खां गुरबत पैदा थींदी ॾुआरी धो धाड़े में चोर लाइन चयो त बाबा दुनिया जे अंदरि माशी बदहाली ॿिनि शयुनि खे जनम ॾींदी आहे हिकिड़ो इनकलाब ॿियो ॾोह खे जॾहिं हिननि जो पूरे न्यू लिबरल इकोनॉमी जी माना समूरो जेको समाजी सियासी ऐं इक़्तिसादी सिरिश्तो बीठल ई इन बुनियाद ते आहे त दुनिया जे अंदरि रिलीजियस एलिमेंट्स खे मुतारफ़ु कराइजे पंहिंजे मफ़ादनि लाइ जॾहिं उन जी ज़रूरत ख़तमु थी वञे त उनखे ख़तमु कयो वञे। हिकिड़े खे त फ़र्ज़ु कयो अमेरिका में फ़लस्तीननि खे इस्तेमालु कयो ठीकु आहे पोइ छा थियो त हुननि स्ट्रेटजिक हथनि में माना रुगो खेॾिया पिए पोइ फ़लस्तीननि सां इराक जे अंदरि कहिड़ो असरु थियो ख़ुदि सदाम मुसलसल उन हथनि में इस्तेमालु थियो पछाड़ी में उनजो केॾो माना बदतरीन नतीजो ज़ाहिर थियो। हाणे जॾहिं कुर्दिश वजूद में आया आहिनि त उन जे पोयां अमेरिका जा मफ़ाद आहिनि। रूस कंहिं दौर में छो त कंहिं बि रियासत जो कंहिं बि हुकूमत जो फ़र्दनि जो मखसूस तनज़ीम ऐं उन इजतमाही मफ़ादनि जो जेको पूराव कंदड़ गिरोह हूंदो आहे उनजो तरक़ी पसंद जेको पासो हूंदो आहे उहो इक़्तिसादी बुनियादनि ते बीठल हूंदो आहे उन ते मुनसर हूंदो आहे। रूस कंहिं दौर जे अंदरि तरक़ी पसंद हो आज़ाद दुनिया जे अंदरि क़ौमुनि जी मदद कंदड़ उन जी स्ट्रेटजिक दिफ़ाई मदद कंदड़ सियासी सिफ़ारत करी कंदड़ मज़लूम क़ौमुनि लाइ वॾो भरजलो हो पर रूस साॻियो अॼु उन जा जेके इक़्तिसादी मफ़ाद ख़िते जे अंदरि तब्दील थिया आहिनि त पाकिस्तान सां गॾु बीठो आहे साॻियो ऐं ख़ुदि पंहिंजो अफ़गानिस्तान जे अंदरि उहो हथियार प्रोवाइड करे पियो तालिबाननि खे। तालिबान खे केरु कंहिं पैदा कयो इहा कंहिंखां बि लिकियल ॻाल्हि न आहे ॻुझी ॻाल्हि न आहे। त हाणे मसलो इहो आहे त माण्हुनि खे हिननि सरमा जो कुल पुरदो बणाए छॾियो आहे ॾींहुं राति महिनत कनि हुन जी सोशल लाइफ यरमाल थी चुकी आहे समाजी तालुकात ॾींहों ॾींहुं ख़तमु थींदा था वञनि
अवामी कचहरियूं घटिजंदियूं वञनि। वरी ॿिए पासे वरी हिननि मेस्टिकिज़म सूफ़ीज़म खे मुतारिफ़ करायो। सूफ़ीज़म मौजूदा दौर में हिननि हालतुनि सां ठहकी ॾींदड़ फ़िक्र ई कोन्हे, न ई हुन में को मदामती पासो आहे, न ई दुनिया ऐं समाजनि खे को इक़्तिसादी नज़रियो ॾेई थो सघे, इक़्तिसादी निज़ाम थो ॾेई सघे, को अहिड़ो साइंटिफिक हुननि नज़रियो ई मौजूदु न आहे। इन करे सूफ़ीज़म मौजूदा दौर में मुदे ख़ारिज थी चुको आहे। जहिड़े नमूने मार्क्सिज़म जो जेको इक़्तिसादी नज़रियो आहे जदीद समाजनि जे अंदरि मुदे ख़ारिज थी वियो आहे, पर बदिलियल हालतुनि में ज़रई समाज ते असां वरी बि लागू करे सघूं था, पर उन जी जेके मारूज़ी हालतूं आहिनि, उन कुवतुनि जी सरज़मीन ते पोज़ीशन छा आहे, पैदावारी ज़रिया वसीला कहिड़ा आहिनि, उन बुनियादनि ते असां वरी बि मार्क्सिज़म खे लागू करे सघूं था। पर ॿिनि दुनिया मौज़ूब दुनिया जे अंदरि मार्क्सिज़म जो इक़्तिसादी नज़रियो मुदे ख़ारिज बणिजी चुको आहे। अहिड़े नमूने जॾहिं जागीरदार कुवत वजूद में आई, जागीरदार तबिको फ्यूडलिस्ट, उन ई नफ़ी की थी, इर्तिखा थी, पंहिंजो पोढ़ाओ तबिको जेके इहो माना हिन पंहिंजो मार्क्सिज़म जी ॿोली में पोढ़ाओ तबिको चवंदा आहिनि, वापारी तबिको वजूद में आयो, उन ट्रेड ते कब्ज़ो कयो, तिजारती इक़्तिसादी कुवत उन्हनि जे हथनि में मुंतकिल थी वई। इन नमूने जागीरदार तबिको माना उसरियल मुल्कनि जे अंदरि मुदेखार बणिजी वियो। उन ई नफ़ी वापारी तबिके जी छा थी, जदीद सरमाएदारी निज़ाम में, पोइ वरी उन को हिन सरमाएदारी निज़ाम में अञा ताईं को मुतबादल नेमल बदल फ़िक्र वजूद में ई कोन आयो आहे। जीअं चवंदा त भाउ इस्लाम हिकिड़ो वॾो हिकिड़ो फ़िक्र आहे, छाकाणि त उन जे बराबरि जेको मज़हबी फ़िक्र मौजूदु न आहे। उन जे अंदरि कई अहिड़ा पासा आहिनि जेके तरक़ी पसंदि आहिनि। ॿिया जेके मज़हब आहिनि उहे सभु वरी मज़हब तबिकाती बुनियादनि ते बीठल आहिनि, माना उहे साॻी रियासत जी जोड़जक कंदा। मार्क्सिज़म ख़ुदि व्याज जी नफ़ी थो करे, ॿियनि शयुनि जी नफ़ी थो करे, उहो इस्लाम जी फ़िक्र जी साख थो भरे। पर छा हाणे इस्लाम या मार्क्सिज़म मौजूदा दुनिया में जदीद सरमाएदारी निज़ाम में हलणो आहे त व्याज टैक्स खां सवाइ हली नथो सघिजे, असां इम्प्लीमेंट बि नथा करे सघूं उनखे? हा, मार्क्सिज़म जे अंदरि अमेंडमेंट करण जी ज़रूरत आहे। मार्क्स जॾहिं माना लिखियो रूथलेस क्रिटिसिज़म ऑफ एग्ज़िस्टिंग एवरीथिंग, माना हर मौजूदु शइ ते बेरहम तनक़ीद, उन मां मुराद इहा आहे त मौजूदा दौर में मार्क्सिज़म ते बेरहम तनक़ीद करे थी सघिजे, पर उन जे मुदे ख़ारिज ऐं मतरोक बणियल पासनि ते, उन सिहतमंद पासनि खे असां अॼु ॾींहुं ताईं रद्द न करे सघिया आहियूं। नई सरमाएदारी को एॾो वॾो माना दुनिया जे अंदरि तब्दीली जो छाल मुतारिफ़ करायो आहे, जो समाज ॿरांगू भरे अलाए किथे निकिरी आहे, माण्हुनि गुरबतनि ऐं असां महरूमियुनि बुनियादी इंसानी सहूलियतुनि सभु हुअण बावजूदु बि जेकॾहिं अञा बि मार्क्सिज़म खे रटनि था त माना सरमाएदारी निज़ाम मरबूत आहे, मज़बूत फ़िक्र आहे, पर ईअं न आहे। हाणे मसिलो छा थियो आहे त दुनिया में पहिरीं त हिकिड़ो इकॉनॉमिक बींग माशी माना हिकिड़ी इक़्तिसादी मार्केट हुई, उन इकॉनॉमी मार्केट जो जेको फादर ऑफ इकॉनॉमी मार्केट हुयो एडम स्मिथ हो, उन चयो त बाबा जेको वेल्थ ऑफ नेशन्स किताबु लिखियो आहे पढ़ियो हूंदो, त क़ौमुनि जी दौलत पैदावारी वसीला मैदनियात न आहे थींदी, हीरा मोती न आहे थींदी, पर क़ौमुनि जो गॾियल इजतमाही पोरियो उनजी मिल्कियत हूंदी आहे। हुन जदीद दुनिया जे अंदरि जदीद इक़्तिसादी नज़रिया मुतारिफ़ कराया, अहिड़े नमूने जॉन मिल्स, स्टुअर्ट रिकार्डो इन्हनि इक़्तिसादी नज़रिया मार्क्स उन्हनि सभिनीनि जो गहिरो मुतालो करे इन नतीजे ते पहुतो त दुनिया जे अंदरि तॾहिं तबिकाती समाज जो ख़ात्मो थी सघे थो जॾहिं हिकिड़ो ट्रांज़ेक्शन पीरियड मुतारिफ़ थिए। पहिरीं प्रोलेटेरियट डिक्टेटरशिप जे ज़रिए पैदावारी वसीलनि मिल्कियतनि ते कब्ज़ो कजे, पोइ समूरनि पैदावारी ज़रियुनि खे क़ौमी मिल्कियत जी तवील में वरितो वञे। उन बाद छा थींदो त समाज गैर तबिकाती कीअं थींदो? तॾहिं रियासत जी ज़रूरत उनखे मौजूदु हूंदी पूरे समाज खे, छा बालादस कुवत आहे, समाज मां ई जुड़े थी, समाज मां ठहे थी, पर उन्हनि मसलनि खे हैंडल कंदड़, हलाईंदड़, डिलीवर कंदड़ वरी बि रियासत जी घुर्ज थी पैदा थिए। पोइ छा थींदो त पैदावारी कुवतूं ऐं पैदावारी औज़ारनि जे अंदरि जॾहिं वॾे पैमाने ते बुनियादी तब्दीलियूं ईंदियूं त नवां समाजी रिश्ता वजूद में ईंदा ऐं पैदावारी कुवतूं एतिरियूं वधी ईंदियूं जो माण्हू उन्हनि खे अफोर्ड करे सघंदो, खोट पैदा न थींदी। आहिस्ते आहिस्ते हिकिड़ो ट्रांज़ेक्शन अबूरी दौर माना पीरियड मुतारिफ़ थींदो, उन खां पोइ रियासत जी ज़रूरत न पवंदी, पोइ सिर्फ़ु गैर तबिकाती समाज। पर अञा ताईं न सोवियत यूनियन जे अंदरि इहो तजुर्बो कामयाबु साबित थियो, न पेरिस कम्यून में, आयरलैंड जे अंदरि अञा बि कम्यूनिज़म जो स्ट्रीट वॉइस आहे, मज़बूत आवाज़ु, सगारो आवाज़ु कम्यूनिज़म जी आहे। हैम्बर्ग में हींअर माना ज़िंदा लाश बणिजी अनोखो एहतजाज कयो सरमाएदारनि जे ख़िलाफ़ु, जॾहिं पेरिस मुआदो थियो पिए
ग्रीन गैसिस हाउसिस कार्बन सल्फर डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड जो आलूदगी गदलान पैदा पाया कन जैसे इन राबो न हों पूरी दुनिया तबाह थी खुद चीन पूरी दुनिया में सभी का वे में वे तवानाई इस्तेमाल कदड़ मुल्क है उनमें रुगो 2014 की रिपोर्ट में 25 लख अमल का जो औरतू उन 25 लख बार वाया थी तो तवानाई के कें घटाजे उन राबो कें आणजे पर वरी भी उदा थन था वरी पांजे इक्सादी मुफादन की पूरा लाए वरी उन टोड़ो तो वे तो दुनिया के अंदर गुर्बत मौजूद है हाँ मानू के मानू के ह्यूमन बींग में इकोनॉमिक बींग के अंदर तब्दील कर मानू भी मार्केट में वखर बनजी वो उन पूरे उन सग पूरी तख्लीकी कुवत जो मुल तय मतलब मानू की का इंफरादी जाती समाजी सियासी हैसियत ही न रही है मन सरमाएदार जी चाहे जड़े नमूने चाहे जी रियासत पाँच मर्जी या मानू ठाई है रियासत पाँच मर्जी तंजीमू जोड़ी है अड़े नमूने सरमाएदारन पाँजे दुनिया के अंदर सवी दुनिया मुतारुफ़ करायन जो उन्होंने पूरे प्लानिंग से प्रोजेक्ट से कम कन प्य जैसे जरूरत नी महसूस थे तो उन्हें खत्म कर दो वे इन कर समझा तो जो न्यू लिबरल दानश्वर या मीडिया जो हिंसर मौजूदा प्लेटफॉर्म है रुगो कमर्शलाइज खपत यू शू उनो रोजा लिक्समबर्ग जै लैनिन से इख्तिलाफ़ रखो तो पर राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन के लैनिन हतमी शिकल रोजा लिक्समबर्ग की तनकीद का माई हुई उन तनकीद का मंजूर कर यूक्रेन क्रेमिया ताजिकिस्तान अजबेकिस्तान ये जो मुसलमान मुल्क हुआ उन्होंने खुद मुख्तार हैसियत मन दिनी उन्होंने मन पाँच सोवियत यूनियन के घेरे में कढ़ो उन दुनिया के अंदर वरी बो ट्रेंड मुतारुफ़ थो तो बबा जैसी तीन गुलामी है वह खड़ी कड़ी भी शिकल में हो कौमी हो तबकती हो उन्हें खत्म कर वे एकड़ो ट्रेंड मुतारुफ़ थो रोजा लिक्समबर्ग लिखो पाँजो जदें समाज में पाँजो पैदारी कुवतू घटी इंदन तद बदहाली जन्म वटी है एल्विन टॉफलर उन बहस कर लिखो है तो जैकड़ मार्क्सिज्म मौजूदा दौर में नथो जुटाव कर सके तो उन नेमल बदल छाए कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पैदावारी औजारन पैदावारी वसीलन के तब्दील कर छो उन नवा समाजी रिश्ता वजूद में आंदा हाँ दुनिया के अंदर टे तेजीबून कैंपेन जो दौर खत्म थी दुनिया के अंदर टे तेजीबून जरई तेजीब सरमाएदार तेजीब बी जी समूरे जबर माशी इस्तेसाल का महफूज तेजीब है जो अना मन पाँच इब्तदाई मरलन में बांबड़ा पाए वही है पाँच तख्लीकी शौर मेहनत के जरिए कमाए दो टे तजीबू पर वरी थो हाँ दुनिया के अंदर ब ब्लॉक मुतारफ़ थे हिंसर जो सीपेक ओबोर वंडल वन रोड का जो पूरी दुनिया जो सियासी समाजी इक्सादी वायुमंडल तब्दील थो उनमें ब ब्लॉक थे डिवाइड थे उनमें अमेरिका ये जो इतिहादी फितरी मुल्क उनो ब्लॉक है बे पास पाकिस्तान का वही कर चीन तीन जो माना उन फितरी इतिहादी मुल्क उन्होंने ब्लॉक थो हाँ जो ही कौमू आज़ाद थन प्य और जो पूरे दक्षिण एशिया या वा जो दानश्वर इक्सादी माहिर चनता तो बस दुनिया के अंदर खसूसन दक्षिण एशिया के अंदर जाग्राफी तब्दील शुरुआत थी चुकी है नयू लकीरू चिटबियों नवा दुनिया से मुल्क अदबा कौमू आज़ाद थी तो हाँ वरी दुनिया बायोपोलर तरफ वे पी यूनिपोलर में बायोपोलर तरफ वे पी पर उन में वरी भी असूँ तो दहशतगर्दी के कड़ी हैसियत हासिल है दहशतगर्दी सिर्फ पाँ मजहबी फिक्र बचाव ला दहशतगर्दी कन प्य या अना बो पासो है बो हिस्टोरिकल प्रॉस्पेक्टिव मौजूदा दौर में जो दहशतगर्दी थी रही है वह निज पाँ जोर में मजहबी दहशतगर्दी है न हाँ वो पॉलिटिकल रूप में सामू आई है जो दुनिया के अंदर हिंसर मजहबी कुवतू कम प्य सियासी कुवत मातहत रही कर कम कन प्य लिबरलिज़म जो है वो बुनियादी तौर आज़ाद सरमायो है आज़ाद सरमाए में मकामी मानून जो पीड़ियल मेहनत कश तबका हूँ उन बदतरीन माशी इस्तेसाल वरी भी असाके कड़े फिक्रन की जरूरत है जो जदीद कौमपस्ती रोशन ख्याल तरक्की पसंद फिक्र हुजन पान मानून जो बका दिफा बचाव ये सबब बणजन
उनजे मुफ़ादनि जो पूराओ करे सघनि, जीअं हू सुख सां साह खणी सघनि, उन्हनि जी ज़िंदगी जे अंदरि मयारी तब्दीलियूं रहनि मां थियनि, उहे एंटी लिबरल फोर्सिस आहिनि। हुन ते कहिड़े पाबंदियूं न हुजनि, मज़हबी जेका आहे बादशाह न हुजे या कंहिं बि फिरके जी ॾाढ वग़ैरह न हुजे, हुते हर हिकु आज़ादु हुजे, पंहिंजी ॻाल्हि करे सघे, पंहिंजी घुमणु फिरणु पंहिंजो जेके बि एक्टिविटीज़ आहिनि उनमें मुकमल तौर ते नज़र अंदाज़ न हुजे, या हुते हारी जेको आहे हारीअ खां हटी करे जेको वॾेरो आहे या ॿिए कंहिं चङे मुड़ुसु आहे उनजी उहा न हुजे, मुकमल तौर ते हर हिकु ॾींहुं बराबरि हुजनि। तूं सुपड़ ऐं सीकड़ो, तूं ॾाकार ऐं ॾो, तूं पारस ऐं लोह, जे सिंधी तो सोन थिया। असल में डॉक्टर दीपक राज जहिड़े फिलासफर माण्हू खे ॻाल्हाइण खां पोइ मुंहिंजे ॻाल्हाइण जी जेका गुंजाइश रहे ई कान थी, पर हाणे दोस्तनि जो इसरार आहे त चंद ॻाल्हियूं जेके मुंहिंजे ज़हन में आहिनि उहे आऊं शेयर कयां थो तव्हां दोस्तनि सां। जीअं त जो टॉपिक आहे लिबरलिज़म ऐं एंटी लिबरलिज़म, असां वटि हिन ख़िते में हीअ जेको लिबरलिज़म जो लफ़्ज़ु आयो, जेसि ताईं मुंहिंजी यादाश कमु करे थी, त 9/11 खां पोइ आयो, जॾहिं मुशरफ चयो त वी आर लिबरल्स नॉट टेररिस्ट। त आउं सम्झां थो त हीअ जेको ज़िद आहे हीअ टेररिज़म जो ज़िद आहे। जॾहिं टेररिज़म जी ॻाल्हि थी त दुनिया खे हिकिड़ो नुक़्तो ॿियो बि खपे पियो जेको इन रद्द हुजे या जेको उन रद्द अमल में हुजे। उन खां पोइ लिबरलिज़म जी ॻाल्हि तेज़ी सां दुनिया में हिन ख़िते में फैलिजी वई, ऐं सभ खां पहिरियां जेको आहे सो इहो नारो 9/11 खां पोइ मुशरफ आयो त वी आर लिबरल्स एंड वी विल वी कैन प्रोवाइड यू अवर लैंड टू अटेक अफगान। तंहिं खां पोइ जेको आहे सो हुननि जी सिचुएशन बि क्लियर थी ऐं पोइ सभिनी खे ख़बर आहे त दुनिया में छा थियो ऐं अॼु ॾींहं ताईं थिए पियो। त लिबरलिज़म जी शुरूआति हितां खां थिए थी हिन मुल्क में, पंहिंजो पाण खे लिबरल ज़ाहिर करण खां पोइ हिननि खे प्रोटोकॉल त मिली वियो, पर अॼु ॾींहं ताईं दुनिया असां सभु माना इहा भोगियूं था पिया हिननि जी जेका नाले मतिलबु जंग आहे। छो त सुपर पावर्स कॾहिं कॾहिं पंहिंजे मुफ़ादनि जे लाइ हीरोज़ ठाहींदी आहे, उनखे इस्तेमालु करण खां पोइ जॾहिं उनजा मुफ़ाद पूरा थी वेंदा आहिनि त पोइ उहे ई वरी टेररिस्ट थी वेंदा आहिनि। पोइ उन्हनि खे तव्हां तालिबान सम्झो, अकानी नेटवर्क सम्झो, या जेके तंज़ीमूं सम्झो, जॾहिं उन्हनि जा मुफ़ाद पूरा थिया त उनखां पोइ उहे टेररिस्ट सॾा ॾियणु लॻा। उनखां अलावा लिबरलिज़म जो जीअं डॉक्टर दीपक ॿुधायो, समाजियात ऐं इकानमी ते असर, एज़ अ बैंकर ऐं इकानमिक्स ते ऐं फिनांस ते ॻाल्हाए सघां थो थोरो। उन में इहा आहे त सोच लिबरलिज़म जी जेका आहे, जेसि ताईं असां सिंधियुनि में शौरी तौर ते हर हिकु माण्हू ज़ाती तौर ते लिबरल नथो थिए, जीअं असां सेक्युलरिज़म ते हलाईंदा आहियूं हर हफ़्ते हिकिड़ो प्रोग्राम, ऐं सम्झां थो त हीअ बि हिकिड़ी उन जी कड़ी आहे या उन सां लिंक ज़रूरु रखे थी लिबरलिज़म जी सोच। जेकॾहिं असां लिबरल थी न सोचींदासीं, जेका पर कैपिटा इनकम थींदी आहे, पर कैपिटा इनकम असांजी कॾहिं बि राइज़ कान थी वञे। सिंधी समाज में इहा पिट पियल आहे त बाबा जेको घर जो वॾो आहे उहो कमाईंदो, बाक़ी जेके बि आहिनि उहे सभु माना वेही खाईंदा। मेन पॉइंट मुंहिंजे ख़्याल में हिनखे कोन ॻाल्हायो डॉक्टर दीपक सां, त आउं सम्झां थो जेसि ताईं घर जो हर फर्ज़ लिबरल थी करे ऐं हिन मुआशिरे में पंहिंजो किरदारु अदा नथो करे, तेसि ताईं पर कैपिटा इनकम या खणी हिकिड़े घर जी जेका इनकम आहे उहा इंक्रीज़ न थी सघे। ऐं मेन ॻाल्हि इहा आहे त जॾहिं बि कंहिं हिकिड़े माण्हू ते या कंहिं हिकिड़ी धुर ते समूरो वज़न अची वेंदो आहे ऐं ख़ुदा न ख़ासि उनखे माना कुझु थी थो पए या को अहिड़ो को हादसो ज़िंदगीअ जो, त उनखां पोइ त उन घर जी या उन सिस्टम जी जेका आहे सा कारोबार हलणु
या इकोनॉमिकली फाइनेंशियल सपोर्ट थियण ॾाढी मुश्किल आहे। आहे असल में जेको असांजो अॼु जो मौज़ू आहे लिबरलिज़म एंड एंटी लिबरल फोर्सिस, बुनियादी तरह इहो हिकिड़ो फिकिरी बहस मुबाइको आहे, छाकाणि त इहो हिकिड़ो हिस्टोरिकली इन जो ग्राउंड आहे। जीअं दीपक राज डिस्कस कयो सरमायो आज़ादु सरमायो, ईअं माज़ी में वीह सदीअ दौरान पूरी दुनिया में जेके बि तब्दीलियूं आहियूं, जेके इनकलाब आया, उन में बुनियादी तौर ॾिठो वञे त ॿिनि क़ुवतुनि जो झगड़ो हुयो, हिकिड़ा लिबरल्स ॿियो एंटी लिबरल्स क़ुवतूं, सरमाएदाराना क़ुवतूं ऐं गैर सरमाएदाराना क़ुवतूं। मिसाल तौरु पहिरियां जेका दुनिया हुई उहा ई बायपोलर, हाणे उन मां तब्दीली एतिरी अची वई जो माना हिकु सरमाए जी हठी क़ाइमु करण लाइ यूनिपोलर दुनिया तब्दील थी वई, उन यूनिपोलर में हली वई। हाणे जेकर बुनियादी तौरु शयुनि जो छेड़ो ॾिसजे त जेके लिबरल्स क़ुवतूं हुयूं उन वक़्तु, रशियन जेको इनकलाब हुयो या फ्रेंच इनकलाब हुयो, उन वक़्तु बि लिबरल्स क़ुवतूं ऐं एंटी लिबरल्स जेके फोर्सिस हुया उन्हनि जो पाण में कंफ्लिक्ट हुयो। छाकाणि त फ्रेंच रेवोल्यूशन ईअं कोन आयो आहे, उन में बि हर तबिको जेको आहे उन समाज जो हर तबिको विढ़ियो आहे, फाइट कयो आहे। बाक़ी जेको मदर ऑफ रिवोल्यूशन चवनि था, फ्रेंच रिवोल्यूशन खे चवनि था, उन वक़्तु बि एंटी लिबरल जेके फोर्सिस हुयूं समाज में। ऐं उन खां अलावा जेकर ॾिठो वञे त जेको इहो कंफ्लिक्ट आहे बुनियादी तरह उभिरे कीअं थो, सरमाए जी जेका वर्छ थिए थी उहा ॿिनि क़ुवतुनि में थी थिए, हिकिड़ियूं सरमाएदाराना क़ुवतूं, ॿियूं जेके गैर सरमाएदाराना क़ुवतूं आहिनि। हाणे जेके फोर्सिस आहिनि ॿई, उन में हिकु पावरफुल धुर आहे जेका सरमाएदाराना धुर पाण खे सॾराए थी, या जेको इंडस्ट्रियलिस्ट जेको आहे सरमायो उहो कीअं थो जनरेट थिए। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जॾहिं खां आयो उन खां पोइ जेका सरमाए जी वर्छ थी आहे उहा मुकमल तौर ते माना हिकहठी तौर जे मोनोपोली वारे हिसाब में हिकु धुर वठंदी पई। हेॾे जेको ब्लॉक ठहियो लिबरल फोर्सिस वारो, उन वटि सरमाए जी जेका आहे वर्छ एतिरी न रही, एतिरी सघ न रही जो हू दुनिया सां कम्पीट करे सघे। पोइ हुननि छा कयो आहे, हुननि जेको हेतिरो ट्रेंड मुतारिफ़ करायो त माना जहिड़ो ॿिनि क़ुवतुनि जो आहे सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु आहे सरमाए ते, ऐं उहो सरमायो पॉज़िटिव ऐं नेगेटिव जेको आहे पर्सपेक्टिव में यूज़ थी सघे थो। मिसाल तौरु हिकु सरमाएदार आहे जेकर इंडस्ट्रियलिस्ट इंडस्ट्री हणे थो त उहो सरमायो हू कैप्चर करे थो। हाणे उते जेके लिबरल फोर्सिस आहिनि उन्हनि जीअं अक्टूबर जो इनकलाब आहे रशियन, उन में उन वक़्तु जा जेके एंटी लिबरल फोर्सिस हुया उहे हुन सां मुकमल तौरु मुआदो अटकाए बीठा। हाणे जॾहिं हुन ज़ार जो तख़्तो ऊंधो थियो, माना इहे उन वक़्तु जा समाज में एंटी लिबरल फोर्सिस हुया, छाकाणि त रुगो लिबरलिज़म जदीदियत जो नालो न आहे, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपिटलिज़म आहे। त तव्हां विरायो कीअं था सरमाए खे, हिकु धुर चए थी त बेसिक नीड्स आहिनि उहे पूरियूं कयूं वञनि समाज में जेका बराबरी वारो जेको कानून लागू कयो वञे, ॿी धुर चए थी त इहो जेको असां जेको डिस्ट्रीब्यूट कंदासीं उहो पंहिंजी मर्ज़ी सां कंदासीं, एज़ अ इंडस्ट्रियलिस्ट तौरु उनखे विराईंदासीं, जेको वर्क कंदो या जेको स्किल्ड हूंदो उनखे ॾींदासीं। मसलन मार्क्स चयो त हथ जो जेको पोरियो आहे उहो अज़ीम आहे, इहो हिकिड़ो लिबरल थाट्स हुया उनजा, त हथ जो पोरियो उन वक़्तु वाकई में अज़ीम हुयो। पर हाणे जेकर जदीद टेक्नोलॉजी में ॾिठो वञे मार्केटुनि में शॉपिंग सेंटर्स में त दरवाज़ा पाण था खुलनि, जिथे माण्हू बीठो हूंदो हुयो दरवाज़े खोलण लाइ, हाणे ऑटोमेटिक ऑटोमाइज़ेशन जो दौरु आहे। हिन में सरमाएदार छा कयो आहे, जो लिबरल फोर्सिस खे बिल्कुलु पोइ ते धिकण लाइ या हुननि खे हिस्ट्री मां हुननि जो ख़ात्मे करण लाइ हू एॾो तेज़ी सां वियो आहे ऑटोमाइज़ेशन ॾे, जो जिथे हिकिड़ो माण्हू बीहंदो हुयो दरवाज़े खोलण लाइ, जेको कल्चर हुयो पूरी दुनिया में कल्चर हो, ज़ाहिर आहे दरवाज़ो ईअं पाण न खुलंदो, ज़ाहिर आहे हुनखे हिकु फोर्स धिकींदो, पर हाणे ऑटोमेटिक दरवाज़ा अची विया आहिनि, माना माण्हू ऐं हथ जे पोरे जी अहमियत ज़ाया थी वई। हाणे इहो डिबेट असल में जेको आहे मार्क्स जे हिसाब सां कजे त उहो वरी अलॻि पासो थी वेंदो, मार्क्सिज़म में जेको हथ जो पोरियो आहे उनजी केतिरी अहमियत आहे बि न आहे बि। मसलनि असां वटि जीअं ज़रई समाज में चवंदा आहियूं त भाउ असांजो जेको ज़रई समाज आहे, असां समाज खे कंहिं समाज खे अज़ीम तॾहिं चई सघूं था जॾहिं उहो तरक़ी
जी उन मरहलन में हुए बाकी हाँ जो असं चाहूँ तो असो जियापो जरई समाज से आसान ये समाज अजीम आगते ना वो तो यो भी लिबरल फोर्सेस से असो बिहेवियर एंटी लिबरल वो छो जो जिथे दुनिया टेक्नोलॉजी में मुकम्मल तौर फायद वे थी जी दीपक राज मोड ऑफ प्रोडक्शन चेंज थी तो तरक्की थी न हाँ मोड ऑफ प्रोडक्शन असान कड़ो आ मिसालन साउथ एशिया में साउथ एशिया जी मार्केट आ माना चाइनीज़ मार्केट थी वही असानी थी वही या इंडिया थी वो उनमें मशीनरी जी आई आसान वे न हो बराबर आते में किन कुछ मुल्क वे तो अची वही आ पर पाकिस्तान में जो अस चूं 70% जरी जो है अस पैदावार जो है जरियो उनमें मशीनरी जो भी वो कमाल आ मिसाल तौर यूरोप इन कंफ्लिक्ट में निकरी आयो यूरोप इन कंफ्लिक्ट में हाँ आए ही को लिबरल या एंटी लिबरल वाले फोर्सेस जो झगड़ो हो उन वक्त हो पर ही कन्वर्ट थे हाँ बे रुख में मसलन इंडस्ट्री जी लगी आ वीपन इंडस्ट्री हुए दुनिया में जी भी है कि थी यूटिलाइज थे वह यूटिलाइज थी थे तो जी त मां नथो समझा दहशतगर्दी रुगो हिकड़े फिकर के करे थी थे पर उन जा मुख्तलिफ माज़न किथे नेशनल काज ला थी थे किथे थे थी मजहबी इंता पसंदी तौर अचे थी सामू किथे इंडस्ट्रियल तौर भी थे थी माना इंडस्ट्री भी तो एक आए न माना वीपन्स काडे वन कैपिटलिज्म जो सरमायो जनरेट थे तो वो तो वीपन इंडस्ट्री में तमाम घणो थो थे हाँ सऊदी अरेबिया जो डील थी अमेरिका की वो भी तमाम घनी थी अरबन रुपये की थी तो हाँ यो जो जड़ो है उन वक्त तो खी अस बड़ा नजरिया हुआ मार्क्सिज्म जो हो बो नजर हो कैपिटलिज्म जो हाँ वेल्थ ऑफ नेशन की जैस तीन गाल उनमें तो सजो कैपिटलिज्म जो सरमाए से लिखल आडा मार्क्स जो तारीखी तौर शेन के पेश किया तो हि जो सरमायो आ डिस्ट्रीब्यूट गलत तो थे इन में जो वेजिस मिलन थी आम मानू के घट थी मिलन हथ के पोर जो उनकी वही अजमत है पर दुनिया बे रुख में हली वही दुनिया हली वही टेक्नोलॉजी दे इंकलाब का पो जो दुनिया जंप था दो दुनिया में फ्रेंच रिवोल्यूशन हुए या अक्टूबर जो इंकलाब हुए उनको दुनिया जंप खाद इंकलाबन दिन आए वही उन्होंने रस्तों ही डाइवर्ट किया सीधों टेक्नोलॉजी दे दिया हाँ जै अस इंकलाबन के बे या उन फिक्र के रद्द ना कर सकूँ मिसाल तौर सोवियत यूनियन मुझे ख्याल में यो मुझे ओपिनियन है सोवियत यूनियन जो टुटे तो इतने जो एंटी लिबरल फोर्सेस हैं इन साउथ एशिया में उद विज न कर सकन छो एक अड़ी कुत इतने मौजूद है हाँ तो खड़ी को पर जो उन वक्त की गाल क्यों तो बिफोर सोवियत यूनियन एरा उन वक्त जो साउथ एशिया में हिंसर अड़ी जनता पसंदी फैल वही है वो सिर्फ इन कर लिबरलिज्म जो को फोर्स को हो को बेस ना है लिबरल्स जो न तो पाकिस्तान हुए या जो असानी सराउंडिंग में जो मुल्क मुसलमान या मिडल ईस्ट हुए उनमें जो दहशतगर्दी थी वो एक यूनिपोलर थे अमेरिका के जी बणो उन जी बनड्रा थी बाकी रही गाल इत रशियन रिवोल्यूशन का जहाँ हिंसर मौजूदा सूरत हाल असा दानश्वर अदीब अक्सर इो चवन त सोवियत यूनियन टुटी वो इंता पसंद कुत उनके मौको मिली पर हाँ बुनियादी सवाल यो जो सोवियत यूनियन टुटो आड़ो तारीखी तौर टुटो आसान जो चूँ कें कुत तोड़ो आो तो कंफ्लिक्ट रो एंटी लिबरल लिबरल जो पर सोवियत यूनियन तारीखी तौर भी जवाल पजीर थो छो उनके कें जवाल पजीर किया उनके अची जो कैपिटलिज्म या जो टेक्नोलॉजी उनके सुकेड़े छो जदी टेक्नोलॉजी नजर के भी कोई धिकी एक फालतू नजरिया हूँ पैदावारी कुतू जदी नथी सन मोडा प्रोडक्शन तो वो मुल्क होशरो समाज हुए वो जवाल पजीर थी बुनियादी सवाल यो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आयो यूरोप में आयो इन खिते में छो ना आयो
छो जो असां वटि का नज़रियो या जेकॾहिं चइजे त हिकिड़ो लिबरल ऐं एंटी लिबरलिज़म जेके फोर्सिस हुया, नज़रिया हुया, थाट्स हुया, उन्हनि जो पाण में कंट्राडिक्शन हुयो ई कोन हिस्टोरिकली। असां इहे सभु शयूं ईअं सम्झो त माना उधारियूं वरितियूं। हिकिड़ो आहे माण्हू इहो ओपिनियन बि रखंदा आहिनि दादा सोवियत यूनियन टुटी वियो तॾहिं असांजी इहा हालति आहे, पर बुनियादी शइ ॾिठी वञे त तव्हां वटि पंहिंजो फ़िक्रु ऐं पंहिंजो नज़रियो कहिड़ो हुयो। ठीकु आहे, तमामु ज़बरदस्त ॻाल्हि आहे त सोवियत यूनियन न टुटणु घुरिजे आ, हींअर अमिताभ बच्चन जी खे वधीक हथी न मिली सघे आ, ज़ाहिर आहे हिकिड़ो ब्लॉक वेठो हुजे आ मथां डंडो खणी त हीअ कुवतूं जेके हींअर मौजूदु आहे हरकत में आहिनि, हीअ हरकत न कनि आ। पर जॾहिं हिकिड़ो फोर्स ई नथो रहे, हिकिड़ो वैक्यूम क्रिएट थी वियो आहे, त भला तव्हां जेको इंडिया हुजे या पाकिस्तान जा जेके कम्युनिस्ट जेका एप्रोच हुई उहा हिन वक़्तु किथे आहे? इंटरनेशनली, ग्लोबली कहिड़ियुनि शयुनि खे थी चैलेंज करे? असांजो जेको कम्युनिस्ट आहे या लेफ्टिस्ट आहे उहो हिन वक़्तु उन जहिड़े खां आजो छो आहे? जहिड़ो त हींअर बि आहे, लिबरल्स एंटी लिबरल्स जा दुनिया में हींअर कुवतूं कोन्हनि छा? बिल्कुलु आहिनि। पोइ सरमाएदारी जे रूप में हुजनि या मज़हब इंता पसंदी जे रूप में हुजनि, पर बिल्कुलु आहिनि, सर्वाइव कनि थियूं। हाणे उन मां असां हींअर जेको आहे मौजूदा सूरत हाल में दुनिया वटि, जीअं तव्हां सूफ़ीज़म जी ॻाल्हि कई त सूफ़ीज़म हिकिड़ो आयो नज़रियो, पर ॾिसो पॉलिटिकल न आहे नज़रियो इहो। दुनिया वटि जेकॾहिं सेक्युलरिज़म आहे त हू सूफ़ीज़म खे हथी छोड़ींदा? इहा त असांजी चुतियाब थी, बेवकूफ़ी थी न, त असां वटि हिकिड़ो अहिड़ो वखर आहे जेको उन्हनि जे कम जो ई न आहे, हू छा कंदा सूफ़ीज़म खे? न उन वटि को मुआशी नज़रियो आहे, न को कॉन्स्टिट्यूशनली, न इंस्टिट्यूशनली का ऑर्गनाइज़ेशनल हिकिड़ो उन में बिहेवियर आहे। सूफ़ी त हिकिड़ो माण्हुनि जी फितरत में हिकिड़े मिज़ाजनि ते रखे थो दारो मदार, उनखे तव्हां मार्केट में कीअं लाहींदव? मार्केट में लाहिण लाइ ज़ाहिर आहे थ्योरेटिकल शयूं, उन खां पोइ वरी उनखे कॉन्स्टिट्यूशनली कन्वर्ट करण में टाइम लॻंदो। ऐं ॿियो त जेका तव्हां ॻाल्हि कई त लिबरल्स माना जेको आहे भरपूर आज़ादी सां ज़िंदगी गुज़ारे, उनजो ॿियो पासो रुॻो हिकिड़ो पासो न आहे त हर माण्हू जीअं रूसो चयो त माण्हू फितरी तौरु आज़ादु आहे, उनखां पोइ ज़ंजीरुनि में उनखे माना क़ैद कयो वियो आहे। रुॻो माण्हू सिर्फ़ु सर्वाइव साह नथो खणे, पर माण्हू जेको आहे कैपिटल जनरेट थो करे, प्रोडक्टिव आहे माण्हू। माण्हू रुगो फितरी तौरु ज़िंदगी नथो गुज़ारे, जीअं तव्हां चयो त लिबरल्स माना बिल्कुलु इहो आहे कॉन्सेप्ट, लिबरल आज़ादु हूंदा आहिनि ऐं सुठी सोच रखंदा आहिनि, पॉज़िटिव समाज लाइ सोचींदा आहिनि, बिल्कुलु ईअं आहे हा। पर हुननि जो जेको आहे समाज में जेको एक्टिव रोल इहो हूंदो आहे त जेका बि मशीनरी कमु करे थी उनखे डायग्नोस कनि। हिते जेके एंटी लिबरल फोर्सिस आहिनि साउथ एशिया में आहिनि, मसलनि 1947 में जॾहिं ही ॿ मुल्क पाण में डिवाइड थी विया त उन वक़्तु बि त इहो ई कंफ्लिक्ट हो न। मज़हब छा हो? हिकिड़ो एंटी फोर्सिस एंटी लिबरल ऐं ॿियो लिबरल कुवतुनि जो पाण में जहिड़ो हुयो। मसलनि पाकिस्तान में जेकॾहिं ॾिठो वञे त साईं जेम सैद हुजे या एलाइबट सुमरो हुजे, इहे त हिकिड़ा लिबरल थाट्स रखंदड़, जदीद सोच रखंदड़ कुवतूं, उन्हनि खे असां लिबरल फोर्सिस चई सघूं था उन वक़्त जूं। ऐं ॿिए पासे जेको हुया उन वक़्तु जेके इन्हनि लाइन कढी हिकिड़ी त हालांकि मुआशी तौर बि न विरिहाइजी आहिनि, ईअं हिकिड़ो थींदो आहे न दुनिया में बहस त बाबा हाणे जीअं बर्तानिया जेको अलॻि थियो यूरोपी यूनियन खां, उन जा कुझु पॉलिटिकल, कुझु इकानॉमिकल, कुझु वरी रिफ्यूजी जे हवाले सां कुझु कंट्रावर्शन हुया उन जे करे हू जेको थियो, पर हिन जो त को बि कंट्राडिक्शन न हो पॉलिटिक, माना पॉलिटिकल बि नथो चवां, इकानॉमिकल बि कोन्हे। ही सिर्फ़ु मज़हबी सोच ते पाण में जहिड़ो करे अलॻि थी वेही रहिया। इहो उन वक़्तु माना लिबरल्स एंटी लिबरल्स कुझु जहिड़ो हुयो, छो जो जेकॾहिं हिकिड़ो चवंदा आहिनि त साईं जेम सैद पाकिस्तान ठाहिण में उनजो माना पंहिंजो एक्टिव रोल हुयो, त पोइ साईं त ॾिसो न हुन साईं ॾिठो त पाकिस्तान त लिबरल हूंदो, मुआशी तौरु सभिनी क़ौमुनि खे हक़ हूंदा, ऐं जेको आहे साईं जी अप्रोच त माना उन वक़्तु उहा ई हुई न, जीअं चइजे त हिकु फिलासफर ऐं जेको आहे सियासी तौरु मेच्योर माण्हू जी, छो जो हुनखे त इन शइ जी ख़बर न हुई न। भला जेकॾहिं साईं जेम सैद खे असां चऊं था त सियासी तौरु मेच्योर न हो, पाकिस्तान ठाहिण में उनजो रोल आहे, त पोइ भला मुंहिंजी बि त हलियो न पाकिस्तान ताईं अपो गॾु।
वो 71 में वही थो न सानियो जो यो कॉन्फ्लिक्ट रो इतने भी रो साउथ एशिया की सियासत में अज भी है। जो असने जो रीजन में हिंसर इशूज थन था बर्मा जो इशू थो उनमें लिबरल्स एंटी लिबरल फोर्सिस जो वो अर्थ आ बुनियादी तौर जुआशी तौर कौमुन के विच में जो है पा में कनेक्शन वो ही उन कैपिटल से यूरोप हिंसर जंग आजो इंस्टिट्यूशनल मजबूत थो इन शे परवाह ही को फोर्सिस कड़ा भी हुजन सिर्फ जो है उनकी डेमोक्रेसी या जो मुल्क हलन था इतने असा वो मसलो बो भी है माना एक बेड गवर्नेंस जो भी है दीपक मसलो छो जो अस चौंता तो माना यूरोप जहा सब इंकलाब का हालत तब्दील थी ये ना है। यूरोप में जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लगी वो तमाम वो उन पासो आने माना अपराइज कर में या उनको सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी आइडियोलॉजिकल जी भी शूँ डिस्कशन में आयु पर एक बो पासो अथन वो यो है वो हुक्मरानी इंकलाब जरिए ना आई आन सुा हुक्मरान भी रहा असा अस चौदा इंकलाब अचे सब कुछ सेटअप की सही ना इंकलाब भली अचे वो इंकलाब भी हिंसर जो वो भी ये नो क्लासिकल रिवोल्यूशन तौर से माना लखे मू माराए छे मू पुछे तो भा अस आजादी वरती ये ना हों वो भी जी हाँ जदीद दौर में थे रेफरेंडम थन था ये थी सके तो मुमकिन है त अगत हली सिचुएशन अड़ी जुड़े बाकी जेस तीन बहस जो जो है असो मौजू रखल हो लिबरल एंटी लिबरल फोर्सिस वो मुख्तलिफ पास का कवर थी वन शायद रुगो सरमाएदाराना गैर सरमाएदाराना जो जड़ो हो उन वक्त हो हिंसर भी है पर हिंसर जमहूरी कुवतूँ जिठो वे तो उन जड़े के बे तरह से टेकल थी कन असा वट इंता पसंद कुवतूँ अज भी सर्वाइव कन थी असा जो लिबरल्स सिर्फ इन शाथ खी आने यो तमाम वो एक समझा तो ब्लंडर कर दिन इन हाँ सोयत यूनियन ना है तो कुछ भी ना है माना उनके तक है लठ तौर इस्तेमाल हाँ जो इंस्टिट्यूशनली दिसो न उन्होंने कि पान के ठा हाँ दुनिया में असें उ इंटरनेशनल रिलेशन में बहुत इंपॉर्टेंट ये पढ़ाई दें ऑर्गेनाइजेशन हो स्टेट हुए या इंडिविजुअल हुए वो इंटरेस्ट बेस के हल्दा मू हु रियासत हो हाँ इतने रशिया जो हिंसर असा को मसलन हिंसर कम्युनिज्म को सोशलिज्म है को दुनिया में तो असा वो जो पढ़ल लिखल जो चाहिए वा जो मार्क्सिस्ट सोच रखंदड़ उ छो खामोश रखा उन्होंने भी हिंसर इन डिबेट में शामिल थुर्जे तो पाकिस्तान के अंदर जो एंटी लिबरल कुवतूँ उन अगैं अचन खपे छो जो हिंसर जो वाक़ थन था अस पाकिस्तान के अंदर मजहबी इंता पसंद के हवा से थन या औरतुन के हवा से जो इशूज हैं वुमेन इशूज हैं उन में भी उन्होंने अगैं अचन खपे छो यो डिबेट वाइंडअप ना थो सोयत यूनियन के खत्म थे बस ये लिबरलिज्म वाइंडअप की वे यो कंटिन्यू आ इन में असने जो इंटेलेक्चुअल्स के बिल्कुल पार्टिसिपेट करें घुर्जे। थैंक यू। बुनियादी तौर से जो अजोको मौजू पान जो रखो है लिबरलिज्म एंटी लिबरल फोर्स जो उन हवाले से असा वट मुख्तलिफ़ माना नुक़ नज़र सामू आया एक डॉक्टर दीपक नुक़ नज़र बुधायो तो सरमाएदार या कैपिटलिस्ट जो मानू उन पांजे हथियार तौर पर लिबरलिज्म के इस्तेमाल उते उन मदे मुकाबले जो कुवत भले वो पांजे सेंस में तरक्की पसंद छो न हुजन भले पांजे सेंस में वो इंसान दोस्त छो न हुजन उ एंटी लिबरल कुवतूँ छो जो सरमाएदार अपोजिट इतने तो जन तो लिबरलिज्म का एक इंसान दुश्मन कुवत पैदा थी उन माना रद्द में जी है वह इनकलाबी कुवत इंसान दोस्त कुवत है बे पास नुक़ नज़र जो तुम्हारा दोस्त आसिफ समेत जो नुक़ नज़र है उनमें यो है जो आम तौर पर अस बुध हुआ लिबरल माना
पॉजिटिव सोच, इंसान दोस्त नज़रियो ऐं तरक़ी पसंद नज़रियो, आज़ाद नज़रियो इशू आहे। हाणे इहे ॿ डिफरेंट ऐं मुख़्तलिफ़ नुक़्ते नज़र आहिनि, उन्हनि ते थोरो माना ब्रीफली थोरो उन ते डिस्कस कजे। जेतिरे क़दुरु मूं पढ़ियो आहे त बुनियादी तौर ते लिबरलिज़म जो मतिलबु आहे फ्री ट्रेड, आज़ादु वापार जेको आहे, फ्री ट्रेड जी ॻाल्हि आहे ऐं फ्री मार्केट जी ॻाल्हि आहे। हाणे उन में वरी बि असां जेकर ॾिसूं था त इहो जेको मुतालबो आहे इहो कैपिटलिस्ट जो मुतालबो आहे, इहो सरमाएदार जो मुतालबो आहे, जंहिंसां फ़ाइदो वरी बि सरमाएदार कुवत खे आहे, कैपिटलिस्ट खे आहे। आम जेको पोरियत तबिको, जेको मज़दूर तबिको चऊं था, जेको अक्सरत में हिन दुनिया में मौजूदु आहे, उनखे त को फ़ाइदो ई न आहे। त इन नुक़्ते नज़र खां छा जेकर लिबरलिज़म ऐं एंटी लिबरलिज़म खे ॾिसूं था त इन हिसाब सां लिबरलिज़म ॼण त इंसान दुश्मन नज़र थियो, छो जो उनखे जस्ट एज़ अ हथियार तौर ते हू इस्तेमालु कनि था, त बाबा लिबरलिज़म जो असां फ्री ट्रेड था चाहियूं ऐं लिबरलिज़म आम तौर ते माना उनजी डेफिनेशन इहो ॿुधाई वई आहे त बाबा तरक़ी पसंद सोच, आज़ाद ख़्याल, हे माना सुधरियल मुआशिरो हे हो। पर उनजो जेको हक़ीक़त में जेको उनजो बुनियादी सबबु आहे या समाज जो जेको उनजो असरु आहे, उहो त ॼण त ख़राबु अंसर थो पए, छो त उन सां जेको मज़लूम पीड़ियल तबिको आहे, आवाम आहे, जेको पोरियत तबिको आहे, मज़लूम तबिको आहे, उनजो इस्तेसाल थो थिए ऐं उन इस्तेसाल जे ख़िलाफ़ु जेके कुवतूं जेके पंहिंजे सेंस में जेके आहिनि ख़ुदि इंसान दोस्त आहिनि, जेके इनकलाबी आहिनि, जेके माना आज़ादु सोच रखनि थियूं, उहे कैपिटलिज़म जे ऐं सरमाएदारी जे ख़िलाफ़ु जेकॾहिं उथी ॾियनि थियूं कंहिं बि नुक़्ते नज़र ते, त उहे तरक़ी पसंद सोच रखंदड़ थियूं, पोइ उन्हनि खे असां एंटी लिबरलिज़म चऊं या ॿियो को नालो ॾियूं, ठीकु आहे। पर ॿिए लिहाज़ खां जेको असां वटि ट्रम्प मुतारफ़ थियो आहे, लिबरल माना आज़ादु थिया आहिनि, छो जो असां फ्री ट्रेड जो सोचूं ई कोन पिया, असां उनखे सरमाए जे बुनियाद ते या सरमाएदारी बुनियाद ते ॾिसूं ई कोन था उन अख सां, असां उनखे जस्ट हिकिड़ी लफ़्ज़नि जी हेरा फेरीअ ते ॾिसूं था, त पर लिबरलिज़म जो मतिलबु आज़ादु ख़्याल, रोशन ख़्याल, तरक़ी पसंद, उन करे असां सम्झूं पिया त लिबरलिज़म माना तरक़ी पसंद कुवत, आज़ादु कुवत, इंसान दोस्त कुवत आहे। त इहे इहा शइ कहिड़ा थियणु घुरिजे त लिबरलिज़म असांजे मुआशिरे जे लाइ या कंहिं बि मुआशिरे जे लाइ बहितरु आहे या बहितरु न आहे, हिकिड़ो त इहा शिकिल थियणु घुरिजे, छो जो इकनॉमिकली जेकॾहिं असां शयूं ॾिसूं था त सरमाएदारीअ जे हथ में यूज़ थो थिए ऐं सरमाएदार उनखे पंहिंजे हथियार तौर ते इस्तेमालु थो करे, त पोइ इहो इंसान दुश्मन कुवत थी न, उनखे असां इंसान दोस्त या तरक़ी पसंद या आज़ादु ख़्यालु सोच कीअं था सघूं पियूं, ठीकु आहे। ॿी ॻाल्हि त लिबरलिज़म जी जेकी बुनियादी तौर ते मूं जेतिरो पढ़ियो आहे त लिबरलिज़म जो जेको टर्म पहिरियों दफ़ो आहे उहो यूरोपियन स्कॉलर हो लुइस, उन ईजाद कयो ऐं 1930 खां पोइ इहो ईजाद थियो आहे। उन खां पोइ माना ॿी महाभारी लड़ाई जेकी आहे सेकेंड वर्ल्ड वॉर, उन खां बाद में जेको आहे लिबरलिज़म जे खे बाक़ाइदे सरमाएदार जेके कुवतूं उन्हनि पंहिंजे हथियार तौर ते इस्तेमालु कयो, छो जो उन्हनि खे ज़रूरत हुई हिकिड़ी फ्री ट्रेड जी, हिकिड़ी फ्री मार्केट जी, उन फ्री मार्केट जे ज़रिए हू पंहिंजो जेको आहे प्रोडक्ट आहे उहो सॼी दुनिया में हू खपाए सघनि, उन्हनि जो बुनियादी मक़सदु इहो आहे। पर असां वटि हिते लिबरल सोच, आज़ादु सोच खे डिफरेंट ॾिठो वियो आहे, मुंहिंजे ख़्याल में बजाए जो उनखे लिबरलिज़म जो नालो ॾिजे, जेका इनकलाबी कुवत आहे, जेका पोरत दोस्त मज़दूर दोस्त कुवत आहे, उनखे असां मुख़्तलिफ़ नज़रनि जे बिहार खणी था अचूं, जीअं मिसाल तौर ते सोशलिस्ट तहरीक हुई, कम्युनिज़म जी जेकी तहरीक आहे, या ख़ुदि क़ौमी आज़ादी जूं जेके तहरीकूं आहिनि, उहे पंहिंजे सेंस में आज़ादी पसंदि तहरीकूं ऐं उहे पंहिंजे सेंस में सरमाएदार ऐं जागीरदार मुख़ालिफ़ माना तहरीकूं आहिनि। उन करे असां उन्हनि खे एंटी लिबरल चई जो नालो ॾेई उनखे चऊं था भाई तरक़ी पसंद कुवत न आहे, छो त इहे एंटी लिबरल आहिनि। पर सरमाएदार जे नुक़्ते नज़र में, सरमाएदार जे हथियार जे लिबरलिज़म जे हथियार जे नुक़्ते नज़र में, त इहे त तरक़ी पसंद कुवत आहिनि, इहे त इंसान दोस्त कुवत आहिनि, जेके मजमूई तौर ते पंहिंजी क़ौम जी आज़ादी चाहिनि था, जेके मजमूई तौर ते पंहिंजे अवाम जी जेकी आहे आज़ादी जी ॻाल्हि कनि था, जेका सरमाए जी जेकी आहे बराबरी विच जी ॻाल्हि था कनि, जेका तबकाती लेस सिस्टम जी ॻाल्हि था कनि, जंहिंमें का बि तबकाती जेकी अणबराबरी न हुजे, सरमाएदार जेको का बि उहो न हुजे, ठीकु आहे। ॿी शइ त आसिफ ऐं दीपक ॾाढो माना डिटेल में दुनिया जा हवाला ॾेई इहे शयूं जेके क्लियर कयूं ॿुधायो, हाणे बुनियादी तौर ते मुंहिंजो जेको नुक़्ते नज़र आहे ख़ुदि सोशलिज़म ऐं मार्क्सिज़म जे हवाले सां, ॾाढी ज़बरदस्त पॉइंट ॻाल्हि कई दीपक, त ख़ुदि मार्क्सिज़म जो नज़रियो आहे उन जूं कुझु पॉइंटूं माना अॼु जे जदीद मुआशिरनि जे लाइ या जदीद जेके मुल्क आहिनि उन्हनि जी आॾो फेल आहे,
छो जो अॼु जो जेको टेक्नोलॉजी जो दौरु आहे हथ जो पोरियो त मोकिलाए वियो, हाणे निज ज़हनी पोरियो जेको वजूद में आहे, ऑटोमेटिक जेकी आसिफ ॻाल्हि कई त उन तहत त माना मार्क्सिज़म जी इहा जेकी थियरी आहे त पोरियो जे जेको माना अज़ीम इनकलाब आहे पोरियो जो हथ जो पोरियो जेको आहे उहो ई अहमियत रखे थो, उहा शइ फेल थी वई। पर उन नज़रिए या उन बुनियाद जो अॼु बि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में अहमियत आहे उनजी, छो जो अॼु बि असांजो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ जा जेके मुल्क आहिनि पाकिस्तान समेत उहे जागीरदारी मुआशरे में ज़िंदा आहिनि, उहे अॼु बि उते जागीरदारी त हावी आहे, अॼु बि उते माना सरमाएदारी जो माना इब्तिदाइयत जेकी उहा हावी आहे। उते अञा ऑटोमाइज़ेशन वॾनि शहरनि में जीअं इस्लामाबाद थियो, कराची थियो, कुझु कुझु जॻहियुनि ते माल जेको कल्चर आहे उनमें इहा शइ ज़ाहिर थिए थी, पर मजमूई तौर ते जेको आहे असां वटि उहा शइ लागू न थी वई। हाणे उनखे बि असांखे ॾिसणु घुरिजे, ठीकु आहे। हाणे इते ॿी ॻाल्हि त मार्क्स चयो त बुनियादी तौर ते समाज जी जेकी तब्दीली ईंदी आहे उनजो बुनियादी मोहरक पोरियत आहे, पर पोरियत जो वरी बुनियाद ते आहे पैदावारी औज़ार, ठीकु आहे। पैदावारी औज़ार ख़ुदि पोरियत आहे न। हाणे जेकॾहिं दुनिया जे अंदरि पैदावारी औज़ार जेके आहिनि उनजी अहमियत आहे त ख़ुदि मार्क्स जी नज़रिए में तरमीम करे उनखे अॼु जदीद बुनियादनि ते बीहारे सघिजे थो। ऐं मां सम्झां थो त मार्क्स खे सही माना में जेको तनक़ीद निगार या हिकिड़ो माना अहिड़ो एनालिस्ट माण्हू हुजे जेको स्कॉलर हुजे जेको उनजे नज़रिए खे अञा वधीक वधाए, जीअं लेनिन माज़ीअ में जॾहिं मार्क्स चयो दुनिया सभु पोरे घर थी वञो त लेनिन उन में हिकिड़ी अकबराई कई त दुनिया सभई पोरे थो ऐं दुनिया जा मज़लूम क़ौमूं हिकु थी वञो। त इहा उन वरी अमली तौर ते बि उन शइ ते सोवियत यूनियन ठाहे उनजो माना बुनियादु विधो, ठीकु आहे। इनकलाबी तौर ते इहो क़दम खणी उहो अक्टूबर इनकलाब जेको थियो आंदो उहो अमली जामो लेनिन पाराए मार्क्सिज़म जी थियरी खे, पर हुन उन में वाधारो भाॻो उनमें तरमीमूं कयूं, पर सोवियत यूनियन टुटो छो उनजा रीज़न्स कहिड़ा हुआ। जीअं आसिफ ॻाल्हि कई त ठीकु आहे हिकिड़ी त क़ुवत उहा आहे जेका सरमाएदार क़ुवत हुई जेको ब्लॉक हो बाइकुलर जेको असां वटि माना दुनिया विराइजी वई, हिकिड़ी जेकी सरमाएदार दुनिया बि कम्युनिस्ट ऐं मज़ूर तरक़ी पसंद सोचे मज़दूर परस्त जेकी दुनिया जी कोरत ऐं मज़दूर जे हक़ जी ॻाल्हि बि करे, ठीकु आहे। उहा त उहो सरमाएदार क़ुवत उनखे ड्राइण जी कोशिशि करे पई, उनमें बिल्कुलु उहा मुलवस आहे। पर उनजे बावजूदि असां जेकॾहिं ॾिसूं त ख़ुदि सोवियत यूनियन जे टुटण जो ॿियो जेको वॾे वॾो अहम सबबु आहे उहो ख़ुदि सरमाएदार दुनिया जे मुतबादिल हुननि का बि अहिड़ी टेक्नोलॉजी या अहिड़ो को बि मुआशी पैदावारी ज़रियो पैदा न कयो जेको हुननि खे क्रास करे ऐं पंहिंजे सिस्टम खे जेको आहे स्टेबल करे सघे, अपग्रेड करे सघे, स्टेबल करे सघे। नतीजे तौर ते जॾहिं मुआशरे जे अंदरि पैदावारी ज़रिया महदूद थी विया ऐं उन्हनि पैदावारी ज़रियनि जे ज़रिए हू सोवियत यूनियन खे सर्वाइव न पिया करे सघनि, नतीजे तौर ते हुन ख़ुदि सोवियत यूनियन पाण टोड़ी, तव्हांखे ख़बर आहे सोवियत यूनियन टोड़ण वारा ख़ुदि सोवियत जा मेन माण्हू आहे, ॻोहण आहे, लीडरशिप हुई, क़यादत हुई, भले हुननि खे गदार चयो पर हुननि उतां जूं समाजी हालतूं ॾिठियूं त असांजो मुआशिरो ॾींहों ॾींहुं तरक़ी करण जे बजाए पोइ ते पियो थिए, छो जो उन्हनि जी सॼी जी सॼी इकानमी बिठल हुई हथियार ते। जॾहिं हथियार जी ख़रीदो फ़रोख़्त उन जी मार्केट डाउन थी वई त ख़ुदि ब ख़ुदि किरी पई, सोवियत यूनियन टुटी पई, उन्हनि जो बुनियादी सबबु थी वई, यानी हुननि मुतबादिल का बि अहिड़ो पैदावारी ज़रिया या ॿी टेक्नोलॉजी पैदा न कई सरमाएदारीअ जे अॾो। नतीजो तौर ते सरमाएदार जो तबिको उन टेक्नोलॉजी ऑटोमाइज़ेशन जो जेको हथियार आहे उनखे इस्तेमालु कई ऐं हिनखे रद्द ॾिनो आहे। अॼु बि जेकॾहिं मार्क्सिज़म जे तहत, ठीकु आहे, हिन नज़रिए खे असां इन ऑटोमाइज़ेशन जे मुतबादिल आणे सघूं था, पर उन ते कमु करण जी ज़रूरत आहे, दुनिया में उन ते कमु करणु घुरिजे, तॾहिं असां चई सघूं था बाबा हीअ जेको मिसाल तौर ते हिन ॻाल्हि खे, ठीकु आहे, अॼु जी जेकी ऑटोमाइज़ेशन आहे या जदीद सरमाएदारी जेके असां चऊं था उहा इंसान दोस्त उन नुक़्ते नज़र खां चई थी वञे त बाबा माज़ीअ में छा हो, माज़ी में ज़रूरत हुई त वधि वधि प्रोडक्ट पैदा करे, उनजे करे हुननि जो वॾे वॾो नज़रो करण थो हीअ मज़दूरी पोरे तबिके ते हो, जबरी पोरियो करणा 20 कलाक 16 कलाक 18 कलाक उन्हनि खे 24 कलाक जबरी पोरियो कराए जीअं प्रोडक्ट पैदा थिए। हाणे त जॾहिं ऑटोमाइज़ेशन ऐं मशीन जो दौरु आहे उते त हिनजो प्रोडक्ट को मसइलो ई कोन्हे, हींअर लातादाद अंदाज़ में हुनजो प्रोडक्ट वध ऐं घटि मज़दूरनि ते बल्कि मशीन जे ज़रिए उहे पैदा कनि था। हींअर उन्हनि जो मसइलो प्रोडक्ट पैदा करणु न आहे, हींअर उन्हनि जो मसइलो आहे उन प्रोडक्ट खे विकिरो करण जो मसइलो आहे। दुनिया में कीअं विकिरो कनि, हुननि खे मंडी खपे, मार्केट खपे, ऐं हुननि जो जेको प्रोडक्ट आहे हू एतिरो आहे जो हुननि जी घुर्ज खां ॾहण ते मथे आहे,
हूँ पाने मुल्क के तो दियन था पर बो जो क्या कर उन कर मजबूरी है तो उन प्रोडक्ट के खपाएं हाँ उन प्रोडक्ट के खपाने ला थर्डवर्ड कंट्रीज से रबो कह छो वे में वही मार्केट वो है हाँ वे में वही मार्केट थर्डवर्ड कंट्रीज आ पर जी तो उतना जो मानू उत हेठों तबको जो है वो उन काबिल ना उन प्रोडक्ट खरीद कर सके खरीद फरोख्त कर सके तो यहाँ उनकी इंटरनेशनल सरमादार की आलमी सरमादार की उन टेक्नोलॉजिकल जो ऑटोमेशन पर जोर रखे तो उनकी मजबूरी आ तो वो उतने मानों के स्टेबल कर उन जगह से पहुंचन जो खरीद फरोख्त कर सकन इन नुक्ते नजर का एलिमेंट की थ्योरी जी है वो मकसद के रद्द रही चे थी तो जी तो सरमादार की मजबूरी आने के करे या इंसान दोस्त नजर आ छो जो हाँ स्टेबल पान थी करें मानों के उन्होंने फैसिलिटेट पान थी करें मॉडर्नाइज पान थी करें उत माना इंडस्ट्री पान छोड़ उन मानों के स्किलफुल पान था बनाए पर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में अंदर असा ऊँ तो यह उबतड़ उन ठीक है सुधर मुल्क के अंदर सुधर वर्ष के अंदर यह है पर अज भी जो अस पाकिस्तान के अंदर हिंदुस्तान के अंदर या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज एशिया खंड के अंदर मुल्क उन्होंने ऊँ उत अज भी जागीरदारी कायम आज भी जो सरमादार जो वो जारियाना जो दौर काबू कायम है जो ऐसो तो इतने जो मकानी जो सरमादार या तो आन ही को घने कदर धारो सरमादार वो इतने मकानी मानू के अवेयर न थोड़ी वो लेबर जो वो बाहर तो हणे छो तो बाहर लेबर न खराब सहन तो घट पगार से भी मकानी आ राइट घुरा पो बाहर वाले स्किलफुल ना बबा जी तो इंटरनेशनल लॉ मूजिब तुम हक उन मानों के स्किल बढ़ाओ स्किल्ड बनाओ न तुम उन ट्रेनिंग कियो तो रखो पर इतने नो थे तो इतने अस मार्क्सिज्म के थ्रू या नेशनलिज्म कौमी आज़ादी के जो नुक्त नजर आने लागू कर सकूँ छो जो लेनिन चवानी तो बुनियादी समाज जो तजाती जायजो वो उन मोरूजी और दाखिली जायजो वो तुआरे के अंदर समाज के अंदर कौम के अंदर बुनियादी तजाद करो जैसे तबकती तजाद आ सब का अवैध हैसियत रखे तो पे उन हल कर पर जैसे उनते बुनियादी तजाद कौमी तजाद आ पे उन हल कर तो अड़ी रीत सिंध के अंदर बुनियादी बई तजाद मौजूद है पर सब का समझा असरअंदाज पावरफुल जो तजाद वो कौमी तजाद आ उन पेरू तजाद वो हल कर लेकिन सब का पेरू जो में जो उत बुनियादी तजाद है और सचो कम्युनिस्ट को चाहता जो उन तजाद के हल करे पर अस तो अस जी मजहबी मू मुलो कट्टर इंतहा पसंद सोच मालिक उन्हें बीह न तो गंढ नहीं बीहे तो अड़ी रीत अस मार्क्सिस्ट जो दोस्त हैं या कम्युनिस्ट जो दोस्त हैं उ कम्युनिज्म के माना समझो तो रिजिड बनाए इंतहा पसंद बन जी था वन माना कौमी तजाद तारीफ था बीहन कौमी आज़ादी जहाँ मुखालिफ थी था बीहन और चवंता तो बाबा जी तो कौमी तजाद है को मन में को चाहता तबकती तजाद उन नतीजो तो छो छो कौमी तजाद तबकती तजाद बी एक बे जहाँ रद पाइन वो क्या रद उन मिसाल तो बुझा कौमी तजाद के अंदर कौमी आज़ादी के अंदर यो हों के सभी तबक के घर खड़ी कौमी आज़ादी वी पी है तबकती तजाद में यो है तक तबक से हड़नो पव छो उन्हें तुम जागीरदार अची वो सरमादार अची वो ठीक है तुम पेटी बोर्जुआ अची वो बोर्जुआ जो तबको तुम अची विचोलो उन खिलाफ़ तक विड़नो पव नतीजो तो जैसे तुम समाज के अंदर पान में विढ़ हों तो बाहर जो सरमा साम्राज्य है जो कौमी गुलाम बनाए वो असेंगे वो तो मनमानी कौन छो जो असल तो इस्तेसाल असो तो करे वो असर नजर नहीं असा रुगो कर खाई तो वो वडेर वाला मन था वडेरों पटू आ दलाल आ ठीक है मनू था सरमादार दलाल उन पटू आ पर जी तो असो पान में तबकती तौर पर पा में विड़ी पंदी अस पा में मुतर नी तो असो जो वो कौमी तजाद वो हल न कर सी कौमी आज़ादी न वी सी छो अस अंदरूनी तौर पर छिड़ विछड़ा आयो अंदरूनी तौर पर इंतिशार में हूँ अंदरूनी तौर पर पा में बिड़ू पाया उन कौमी आज़ादी असि पोच थी वही पर उतने वक्ती तौर पर हों ऑर्गनइजेशन होंगी है जो कौमी तजाद के बुनियाद बनाए एडी पावरफुल होंगी जी मुतबदल रियासत की होंगी जैसे जोहर में इनकलाबी बन जी आज़ादी हासिल कही है तो जहाँ कुत है या याद रखन घुर्जी ऑर्गनइजेशन क्यादत है कौमी आज़ादी वी जाने तो तबकती तजाद जो उनके हल कर में कितो टाइम लगे तो जैसे वे तजाद के हल कर तजाद उनके ऑटोमेटिकल हल हल कर सकता छो जो पा में एडी सलाह रखा जैसे कौमी तजाद हल कर तो नंढे तजाद के भी हल कर सके असो सवाल यो है तो जैसे अस कौमी आज़ादी मानींदी असो कौमी तजाद हल थी तो अस आज़ाद रियासत के अंदर तबकती तजाद के खत्म कर
असा अड़ो सिस्टम आंदी जो सोशलिस्ट बुनियाद हों जो कम्युनिस्ट कम्युनिज्म के बुनियाद हों जैमें अस कौमी तहवील में होंगी मिल्कियत मानू की जाती मिल्कियत न होंगी पर उतरे की अस उन दाखिली ए मोरूजी जो तर्जो करें उन बावजूद आश थी अस हिंसर ही जो पा में विराया पाया न बबा के तबका की दादा को हे हरामी मोलो हरामी ठीक है मोलो हरामी उन्हें बुणनो पव जंग करनी पवी पर वक्त तौर से कौमी आज़ादी ला अस गंढणो भी पव किथे किथे बीहणो पव ये वा मुख्तलिफ तजाद हाँ लिबरलिज्म एंटी लिबरलिज्म वो तो मुझे ख्याल में तो क्लियर थे घुर्जन त आम तौर से जो आम फहम अस लिबरल मन तरक्की पसंद सोच आज़ाद ख्याल सोच सुी सोच बेहतर सोच ए तरक्की पसंद सोच इंसान दोस्त सोच एंटी लिबरल फोर्स चौदह इंसान पसंद सोच सरमादार सोच जी इंसान दुश्मन सोच आम तौर से तसल तो थे पर जो तो अस हिंसर जनरली जो जायजो वो है दीपक जो बुधा या खुद मुँह जो पढ़ो है तो उनमें भी यह शे है खुद सरमाएदार तबको जो है या जो फोरू है जो इस्तेसाल करे तो मजदूर जो पोरत जो उन लिबरलिज्म के सिर्फ टर्म के यूज किया यूज कर मुफाद माना उन्हें पान के लिबरल आज़ाद बनाने के लिए बुनियादी तौर पर लिबरलिज्म जो मकसद ही फ्री ट्रेड फ्री मार्केट उनके फ्री मार्केट फ्री ट्रेड खपे उन कोई ताल्लुक को मजदूर मरे तो जिये तो मजदूर जो इनकलाब बचे तो ना अचे वो मुखालिफ है तो ये शूँ क्लियर होना घुर्जन तो लिबरलिज्म एंटी लिबरल फोर्स कंखे चेजे तो तरक्की पसंद कुत जी है इनकलाबी कुत एंटी लिबरल फोर्स थी सके अजो को स्टडी सर्कल ढो बेहतरीन रो खास कर डॉक्टर दीपक राज आसिफ थेबो असंखे लिबरलिज्म न्यू लिबरलिज्म से गड एंटी लिबरल फोर्सिस के बारे में ढो तफसीली अंदाज से बुधा खास कर लिबरलिज्म जो बुनियाद है वो 17वीं सदी में जॉन लॉक का शुरू थे तो उनखा पो उनके 19वीं सदी में लुइस नाले एक स्कॉलर न्यू लिबरल इकोनॉमी तौर पर राइज करायो बुनियादी तौर पर लिबरलिज्म इकोनॉमी है जी आज़ाद व्यापार फ्री मार्केट जैसे चूँ उन कब्जे की गाल है जका बुनियादी तौर पर लिबरलिज्म जो आम तस्वर अस समझ आज़ादी पसंद आज़ाद सोच आज़ाद ख्याली इनकलाबी सोच मजदूर दोस्त सोच जी है हि उन मद मुकाबल नारो तो ढो भलो आ जैमें मन आज़ाद सोच फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो अचे तो पर बुनियादी तौर पर लिबरल इकोनॉमी न्यू लिबरल इकोनॉमी के जरिए आज़ाद व्यापार आज़ाद मंडी जी कायम कई वही उन खुद सरमाएदारे के हथी भी मिली वे जैसा मजदूर तबके जो इस्तेसाल थे तो उन करे असा के वाजे करण घुर्जे त लिबरलिज्म जो टर्म है जिनके आम तौर पर अस अज ती समझा तो वह तरक्की पसंद सोच आज़ाद ख्याली दे लाड़ू रखे थी पर बुनियादी तौर पर यह लिबरल इकोनॉमी न्यू लिबरल इकोनॉमी जिनके जरिए सरमाएदारियत जो है इन नाले तहत मजदूर जो इस्तेसाल करे तो सामीन अवसा जो स्टडी सर्कल बुधो अवं यो कें लगो असाजे इन स्टडी सर्कल बाबत के भी राया होजन या के सवाल होजन तो असा ईमेल कर असाजी ईमेल एड्रेस है इन्फो @radiovoiceofsindh ईमेल असाजे लाए इन स्टडी सर्कल इन प्रोग्राम के वधिक बेहतर मसबत मौसर कंदी मेहरबानी सो अजो को जो ही स्टडी सर्कल है इन इख्तिताम क्यों था वरी बेवारे नए मौजू से गड सिंध सलामत साथ सलाम दुनिया जा सिंधियो एक मुठ थी सिंध बचायो सिंध जो कौमी आवाज रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन पांजी नशरियात में सिंध जी सियासत समाज इक्तिसादियात तारीख कौमी उमंगुन एखलाकियात मुतलिक
सिंध जी हकीकी तर्जमानी कंदे प्रोग्रामन के असरायतो बनाने लाए सिंध जे घण घुरन ए धरती से प्यार कंदड़ अदीबन दानिश्वरन सहाफिन उस्तादन वकीलन ए हर तबके जे मानवारन सजनन के सिंध में शौरी इनकलाब लाए सहकार जो सद दियूं था अचो त गजी सूफिन ए संतन वारी सिंध जो ओज एक मुठ थी वरी वापस आने वाले सफर जा साथारी बन जाऊं। एक नए सुबह की शुरुआत जो पड़ाडो घर घर गोठ गोठ ऐ शहर शहर ताई पहुंचायो शाल सिंध आबाद ऐ खुशहाल थिए सिंधी मानू सुखियो ऐ सतावो थिए।